नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। दोस्तों, जो हैंड ब्रेक होती है तो ये कार का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होती है, तो इसलिए इसे टाइम टाइम पर इसको चेक करते रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जो हैंड ब्रेक होती है तो आप इसे कैसे चेक कर सकते हैं। तो ये जो मैं आपको तरीका बताने जा रहा हूँ, तो इसमें आपने जो हैंड ब्रेक की जो क्लिक की साउंड होती है या फिर जो हैंड ब्रेक जो जैसे क्लिक करती है तो आपने इसको नोट करना है। तो जो नॉर्मल हैंड ब्रेक होती है तो ये 5 से लेके 8 तक क्लिक करती है। यानी कि जब हम हैंड ब्रेक को लगाते हैं तो अगर तो ये 5 से नीचे जैसे 4 तक या 3 तक क्लिक करे, या इसमें से 3 बार क्लिक की साउंड आए, 3 या 4 बार क्लिक की साउंड आए, तो इसका मतलब ये होता है कि जो हैंड ब्रेक है तो ये बहुत ज़्यादा टाइट है। और अगर ये जैसे आपने इसे लगाया तो अगर ये 8 से ऊपर तक भी क्लिक करती है तो इसका मतलब ये होता है कि जो हैंड ब्रेक है तो ये ज़्यादा लूज़ है और इसकी एडजस्टमेंट करवाने की ज़रूरत है। और अगर हैंड ब्रेक 8 तक क्लिक करती है तो इसका मतलब ये है कि जो आपकी गाड़ी की हैंड ब्रेक है तो ये नॉर्मल कंडीशन में है। तो मैं इसे आपको अपनी गाड़ी में ट्राई करके दिखाता हूँ। तो जैसे अब मैं हैंड ब्रेक को लगाऊंगा तो जो क्लिक की साउंड है तो मैं इसको नोट करूंगा। तो जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8, तो ये इससे ऊपर नहीं जा रही, तो इसका मतलब ये है कि जो मेरी गाड़ी की हैंड ब्रेक है तो वो बिल्कुल ठीक है। तो अगर ये जैसे मैं इसको लगा रहा हूँ तो अगर ये जैसे 1 2 3 4 से ऊपर अगर ये नहीं जाती तो इसका मतलब ये होता कि जो हैंड ब्रेक है तो वो बहुत ज़्यादा टाइट है। और अगर ये जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8, और अगर ये 8 से भी ऊपर चली जाती, 9 या 10 तक चली जाती, तो इसका मतलब ये होता कि जो हैंड ब्रेक है मेरी गाड़ी की तो ये काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो चुकी है, तो और इसकी जो एडजस्टमेंट करवाने की ज़रूरत है। तो ऐसे आप जो आपकी गाड़ी है तो आप उसकी जो हैंड ब्रेक है तो वो आसानी से चेक कर सकते हैं। और अगर हैंड ब्रेक ज़्यादा लूज़ या टाइट है तो आप उसकी एक बार एडजस्टमेंट करवा के देख सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कार की हैंड ब्रेक की एडजस्टमेंट कैसे कर सकते हैं, यानी कि आप उसे कैसे लूज़ या टाइट कर सकते हैं। तो आप मेरी अगली वीडियो देखना मत भूलें। तो दोस्तों, होप करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।